इस कहानी में डॉक्टर भी है, पेशेंट भी है और पेन भी। लेकिन ये कोई सैड फिल्म नहीं है। तो कैसी फिल्म है ये? यार दिल थाम के बैठो और टाइटल पे ध्यान दो। अरे डॉक्टर बिंद्रा, कोट ऐसा किसने रखा? ओके हेलो, गुड नाइट, गुड मॉर्निंग, कैसी लग रही हूँ मैं? ऑसम, हमेशा ही अच्छी एज यूजुअल। बाय द वे फोन आ रहा है यहाँ से? नहीं अभी तक नहीं, आ गई आ गई। गुड मॉर्निंग डॉक्टर बिंद्रा। Hi, good morning. Good morning. How was your weekend? कुछ नहीं यार, just as usual, सुबह गोलमाल अगेन का शो देखा, फिर छोटी मोटी शॉपिंग and then lunch सब एक ही जगह पर हो गया। Nice, मैंने तो पूरा दिन सो कर ही निकाला। मैंने भी यार, और फिर थोड़ी देर इन लॉज और हबी के साथ सीरियल्स थी। सीरियल्स? Are you kidding me? और नहीं तो क्या, it's दिवाली, everyone is on vacation और हम यहाँ पे पेशेंट ट्रीट कर रहे हैं। What a life यार, पूरी सीरियल्स देख के भड़ास निकाल दी। Relax guys, अब काम तो करना ही पड़ेगा ना। Let's do one thing, let's sit in my cabin in 2 minutes, okay? So guys, let's take it this way. Since you all know it should have been a holiday today, but we are still working. So I'm sure the patient flow is going to be really good, okay? And what I'm thinking is, because of all this, the revenue, the targets, and whatever we have to achieve in this month, we'll definitely comfortably be able to achieve it, okay? I'm sorry, just I need to take this. Hello? Hi. But I really want that dress, yeah. And I don't care how you do it. I just want it. Yeah. Where was I? Revenues. Yes, this is something that y'all should always be remembering, because once you're outside the cabin, whatever I've told you, I don't see it happening. Y'all are never paying attention to what I'm telling you, and she's as always blank, and I don't even think you're listening to me. So, even if you're not listening to me, at least when you start working, show me the hard work, and let's achieve what you want to achieve, because we are the best in the industry. Yes. And y'all very well know that. Yes. Right? So, we need to live up to the mark. We need to carry our reputation. Okay? And I assure you that once we are done achieving the targets, once you've given them, you know, some reasons, you've shown them efforts, definitely I'll speak to them and we'll ask the management for maybe a day off or a picnic or a party or something. But for that, we need to have a solid reason. Yes. Okay? So, kindly start the day on a positive note, and I think we are quite late. We should start. Okay. Thank you. Thank you. Priyanka, show me the appointments for today. Yes, doctor. मैंने कहा था ना कल वो IT का है, that Raji had come, right? Why didn't you get it rectified? Why do you always do this? He had checked everything actually, but कोई issue ऐसे नहीं बताया उन्होंने. Doctor Sneha, doctor Upasana. Can you guys please help her with the appointments for today? My first patient is Mrs. Kaur. I don't know which patient I have right now. If Dr. Sneha can remember, how difficult is it for you? At least the first patient, right? Wonderful. Yahan pe sab ek se badke ek hai. You, right now call that guy, that IT guy, and just get this thing fixed ASAP. I don't think he'll be working today because the head office is closed, but I don't know how you do it. And you have to give Sneha the rest of the patient for the day. It's anyways your job, right? Please get this done. Yes, Dr. Benita. Yeah. Everything is my job only. Usi hisab se salary badhana phir. Good morning, ma'am. How may I help you? Help? Oh, ji, doctor sahab, aapka naam? Ji, main doctor nahi hu. Hain? To ab aap kya help karengi? ऐसा कीजिए, एक मिनट, ये लीजिए फॉर्म, इसे भर दीजिए। ओ जी, अब ये क्या सियापा है, आप फॉर्म भरने के पीछे पड़ी हैं और यहाँ मेरी जान निकली जा रही है। आपने मुन्ना भाई MBBS नहीं देखी क्या?
जिससे हमें आपकी पास हिस्ट्री के बारे में पता चलेगा। हिस्ट्री? ओ जी, हम स्कूल में चाहे हैं क्या जो आप हिस्ट्री ज्योग्राफी के पीछे पढ़े हैं? मेरा मतलब है कि जैसे बीपी, डायबिटीज या फिर सर्जरी एक्सेट्रा की डिटेल्स अगर पता चले तो डॉक्टर को ट्रीटमेंट या फिर कंसल्टेशन में आसानी हो जाती है। अच्छा ठीक है, मैं शुरू कर देती हूँ, आप तब तक प्लीज डॉक्टर को बुला लीजिए। जी बुला दी। बड़ा दर्द है आपके यहाँ पे, कुर्सी वुर्सी नहीं है क्या मरीजों के लिए? कम से कम बैठने को तो बोल दो मुझे। ऐसा कर दीजिए, आप वहाँ बैठिए। अरे शुक्रिया मैडम जी। बताइए क्या क्या करने से दर्द होता है? जी कुछ भी करूं दर्द तो उठते ही रहता है, कुछ करूं या ना करूं। अच्छा क्या करने से दर्द कम होता है? अरे बोल तो रही हूँ, दर्द पूरा वक्त रहता है वहाँ पर। ठीक आइए मैं आपको एग्जामिन करूँ। आइए लेट जाइए। जी डॉक्टर साहब। धीरे से लेट जाओ। अभी ठीक है? हाँ डॉक्टर अच्छा है। ओके आइए आराम से बैठ जाइए। जी डॉक्टर। हाँ ऐसे नहीं उठना, हमेशा टर्न होके उठना। ओके सॉरी डॉक्टर साहब। धीरे से आइए। ओके हाँ जी। अभी ये एक्सरसाइज आपको 2 से 3 बार करनी है दिन में और 10-10 रिपीटेशंस करना। और खुद करना पड़ेगा या कोई करवाएगा? नहीं ये आपको खुद से करना पड़ेगा। ओके अच्छा ठीक है डॉक्टर साहब, दर्द तो मुझे है ना, आपको क्या फर्क पड़ता है? इतना दर्द तो मुझे भगत के अंदर होने पर भी नहीं हुआ था। भगत अंदर जेल में? अरे मेरा पुत्र भगत। ओके और डॉक्टर साहब एक बात पूछूं, मैं ठीक तो हो जाऊंगी ना? अरे आप ठीक हो जाओगे, क्योंकि क्या है ना डॉक्टर साहब, बड़े दिन हुए हैं मैंने भंगड़ा नहीं पाया है। नहीं आप ठीक हो जाओगे, सिर्फ ये एक्सरसाइज रेगुलर करना। ओके सही। ठीक है ठीक है डॉक्टर साहब, मैं चलती हूँ, बड़ा अच्छा लगा आपसे मिलकर। ओके बाय। प्रियंका विल हेल्प यू विद द पेमेंट प्रोसेस। ओके अच्छा हाँ, पेमेंट भी करना पड़ेगा? यस शी विल हेल्प। अच्छा ठीक है। हाँ जी डॉक्टर जी कितना हुआ? जी मैं डॉक्टर लेंगी। अच्छा हाँ ओके। आपके 10 सेशंस के 10,000 लिए हैं? इतना ज्यादा? कोई दिवाली डिस्काउंट वगैरह नहीं है क्या? जी मैम हमारी ये कंपनी पॉलिसी है, आप चाहे तो एडवांस पे कर सकती हैं। अच्छा ठीक है, आप फास्टर कार्ड वगैरह एक्सेप्ट करते हो क्या? जी जी ना, ना मैं आजकल कैश कैरिंग नहीं करती, बड़े घूर चक्के घूम रहे हैं मार्केट में। तो ठीक है मैं आपको कार्ड दे लीजिए। अरे जल्दी करिए। ये शायद बैलेंस नहीं बता रहे हैं। कार्ड नहीं चल रहा है क्या? जी चलो कोई नहीं, आप बाद में ले लेना, मैं तो अब आना जाना लगा ही रहेगा। कोई बात नहीं आप कल ले लीजिएगा मेरा कार्ड वापस कर दीजिए। ठीक है मैम हम आपके घर किसी को भेज देंगे। अच्छा ठीक है भेज दो, मैं अपना एड्रेस उसमें लिखी हूँ, आप किसी को भिजवा के घर से पेमेंट लीजिए। जी चलो ठीक। I'm Sandy. I have an appointment today. Okay, hold on. I'll check. Sandy, so there is no problem by the name in our system. Actually, my name is Sandeep Sandanshiv. But that just on my PAN card, okay? For my fans and for my club, I'm more popular as Sandy. Okay, please sit down. Mr. Sandesh, please come. Yes, Mr. Sandy, so you have sprained your ankle while playing football and it is painful and you limp when you walk and if you wear your shoes, you are comfortable, yeah. Right? Okay, please lie down. Okay, so tell me, where is it paining? Here? No. Ouch! Not there. Okay, relax.
So you have to avoid certain movements as of now because the pain is quite a lot for you. And you have to avoid certain modes of transport, like riding a bike is strict no-no as of now. Okay. Yeah, I came by a chauffeur-driven car today. It's been paying really bad, you know. You should be better in around 10 sessions. Again, we'll see how you respond to the exercises and we will modify your plan and we'll make sure that you get better as soon as possible. Just 10 sessions? Yeah. Okay, I'll pay 2K as advance. That's sure. Cool, right? Yes. You can make the payment at the reception. Alright, yeah. Come. Sometimes I get extreme swelling in this leg and I don't know what to do that time. Is it okay if I call you? So that is very common in your case, Mr. Sandesh. You can always contact the front desk landline number whenever you have to convey any message and then I will call you back when I get free. And now as you would be coming to the clinic regularly, your pain and your swelling will slowly come down. Okay, so don't worry about that. वैसे मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ. आप बहुत टॉल हो और स्ट्रांग हो. मेरा मतलब है आपको एथलेटिक्स में होना चाहिए, ओलंपिक्स है सब. कहाँ आप ये फिजियोथेरेपी के चक्कर में पड़ गए? Well, I was a state level tennis champion and I still practice it like a hobby. People say that my forehand smash is really strong. Oh, wow. I'm just kidding, yeah. Okay, see you then. Oh. See you. Bye. Thank you for your payment, Mr. Sandesh. The name is Sandy. Welcome to Go Physio Clinic. Senior कौन है यहाँ? अभी क्या अभी बुलाओ? एक मिनट, मैं ऐसा करती हूँ. डॉक्टर बेनडक बुलाती हूँ. वही ये ट्रीट कर रहे थे. अरे क्या कर रहे हो? अरे आओ, कितना टाइम लगा रहे हो? मैम, डॉक्टर बेनडक यहाँ पे सीनियर है और आप प्लीज जरा धीमी आवाज में बोलिए. क्यों धीमे बोलू मैं? सबको पता चल रहा है जो यहाँ पे ग्लो फिजियो क्लिनिक में क्या हो रहा है. अरे आप तो चुप ही रही है. लेकिन यार आपको पता है कैसे बात करते हैं? आपने पहले ही बात किया होता तो मुझे ये दिन ना देखना पड़ता. क्या हुआ मैम? किस बात का इतना शोर मचाया जा रहा है? क्या हुआ? इतना सब कुछ करने के बाद हाउ डेयर यू आस्क क्या हुआ? ओके, यू कैन कम इनसाइड माय केबिन, वी कैन डिस्कस दिस देयर. कम. चलिए. पूरा दर्द बढ़ बढ़ के कमर तक पहुँच गया है. इस बात के पैसे देते हैं हम आपको? मैम, जो इनका प्रॉब्लम है वो रूटीन एक्सरसाइजेस से ही ठीक होगा और उसमें थोड़ा वक्त लगेगा, लेकिन शोल्डर पेन जो है वो कमर तक नहीं पहुँचता. जी, मैं वही कहने वाला था कि उस दिन ट्रेन से उतरते वक्त ना जरा झटका लग गया. आप तो वैसे हो ही पूरे के पूरे डिफेक्टिव पीस. मुझे कुछ मालूम नहीं, पेन तो बहुत बढ़ गया. हमको यहाँ के ट्रीटमेंट से कोई फायदा नहीं और मुझे पूरा का पूरा पैसा वापस चाहिए. मगर मैम, जब पेशेंट खुद कह रहे हैं कि उन्हें ट्रेन से उतरते वक्त मोच लगी है तो रिफंड का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता. आप हमको सारा का सारा पैसा दीजिए वरना मैं कंज्यूमर कोर्ट चली जाऊंगी. देखिए मैम, मैं आपको जो समझा रही हूँ आप वो समझ ही नहीं रही है. आप सिर्फ चिल्लाए जा रही है. जब पेशेंट खुद एडमिट कर रहा है तो रिफंड का तो कोई सवाल ही नहीं है. इसके बाद अगर आप कंज्यूमर कोर्ट जाना चाहें या आप सुप्रीम कोर्ट जाना चाहती है, आप जो करना चाहती है आप कर सकती है. बट व्हाट आई नो इज वी आर द बेस्ट एंड ये जो आप बता रही हैं और जो इनकी एक्चुअल प्रॉब्लम है उन दोनों के बीच में कोई रिलेशन नहीं है. तो आपको जो करना है आप वो कर सकती हैं. आप अननेसेसरीली पेशेंट पर प्रेशर डाल रही हैं और उसी लिए हमें भी ब्लेम कर रही हैं.
तो रिफंड तो आपको नहीं मिलेगा। ठीक है जाने दीजिए, ये तो सुनने वाले हैं नहीं, चलो हम चलते हैं, चलिए। वाओ व्हाट अ हैप्पी दिवाली। या आई एम आल्सो लीविंग। हां आई मैनेज। ओके प्रियंका प्लीज जस्ट टेक नाउ द लास्ट पेशेंट फॉर द डे। पूरा नेक्स्ट पेशेंट इज मिस्टर ठाकुर। He has an appointment at 5 PM. He's a very severe case, yeah. Guys, he's actually been referred to us by a very renowned ortho and my very close friend, Dr. Singhania. So you have to handle him very sensitively and very delicately, okay? Priyanka, just help them with the history, you know, of the patient. I don't want to hear any negative feedback, okay? Okay, okay, fine. Please. Okay, gotta go. Bye. थोड़ा चल लूंगा तो सेहत भी अच्छी रहेगी ना मिस जी। प्रियंका। मिस प्रियंका, इसी बहाने आपका भी काम हल्का हो गया। राइट। ऐसा कीजिए आप वेट कीजिए, मैं डॉक्टर को इन्फॉर्म करके आती हूँ। ओके ओके। सो आई हैव गॉन थ्रू योर केस व्हिच वाज सेंट टू मी बाय डॉक्टर सिंघानिया। इट सीम्स लाइक यू हैव बीन थ्रू अ लॉट बट इट इज अनबिलीवेबल टू सी यू सिटिंग इन फ्रंट ऑफ मी लाइक दिस। नथिंग लाइक दैट। I am really thankful to some good doctors like you. And जीवन में संघर्ष तो करना चाहिए। We should have positive attitude. Yeah, that's right. Please stand. Where is the pain? Right knee and back. Okay. Please lie down. अच्छा अभी मुझे बताइए अगर आपको पेन हो तो। ठीक है, पेन है थोड़ा थोड़ा है। अच्छा अभी इधर तक जा पा रहा है? यस। ओके रिलैक्स, पैर लूज छोड़ दीजिए हाथ पे। पेनफुल? यस। ओके ओके रिलैक्स। हाय यस, ट्रैवलिंग ऑन मुंबई पुणे रोड and near that dhaba those people were eating some snacks. Child ran on the road, I saw it and I started running while so many vehicles were coming. So it was on the height, no? Yeah. So I ran, I dragged the child here, but in the process I lost my balance. People also they realized, they came here everywhere. There were so many braces. They treated me well. And including you, I will write a good review about your Go Physio clinic. Thank you, Priyanka. Back to you, sir. She must be somewhere around me.
देखिए आपके लिए नया पेशेंट लेकर आया हूँ। क्या प्रॉब्लम है इनको? मुझे नहीं, मैंने तो बोल दिया है भाई, ट्रीटमेंट लेना है तो डॉक्टर बेनिटा से ही लेना है। अच्छा ओके, हाँ हाँ जल्दी दो भाई।